बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। काफ़ी दिनों के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ, जिसके लिए माज़रत चाहता हूँ। कोशिश किया करूँगा कि लेट ना हूँ और आपसे गपशप होती रहे। तो आपको मैंने अपना घर दिखाया था, तो जो सिंगल स्टोरी थी उसके ऊपर दूसरी स्टोरी का काम स्टार्ट किया है और कारीगर मैंने लगाए हुए हैं। और आइए आपको दिखाता हूँ कि क्या बना रहा हूँ और किस किस्म का काम शुरू हुआ है। आए देखते हैं जी। तो ये जनाब काम हो रहा है, काम कर रहे हैं कारीगर, ईंटें पड़ी हुई हैं। आज के दिन उन्होंने काफ़ी मुकम्मल कर लिया है। ये हमारे कारीगर हैं गजनफर भाई, हमारे विलेज के ही हैं, बहुत अच्छे कारीगर हैं, बहुत पुराने तजर्बाकार हैं और पहले भी इन्होंने घर का काम किया था और फिर भी इन्हीं को लगाया है। और ये उनके साथी कारीगर हैं जो कि काम कर रहे हैं। ये हैं जी ईंटें। अल्हम्दुलिल्लाह आप दुआ में याद रखें, अल्लाह ताला खैरियत रखे और काम जल्दी मुकम्मल हो सके। ये है जी ऊपर वाला पोर्शन जो आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पे सारी कंस्ट्रक्शन होनी है। ये देख रहे हैं कि आधी दीवारें ऑलरेडी बनी हुई थी। ये हैं जी एक हमारे भाई, हमारे बल्कि हमारा भतीजा ही, ये इसको कह सकते हैं आप, हमारा भतीजा लगता है, यंग बच्चा है। और ये जनाब मज़दूरी के काम में इसलिए पड़ा है कि इसने पढ़ाई छोड़ दी थी और काफ़ी मेहनत से काम करता है। ये इन कारीगरों की हेल्प कर रहा है और इनके साथ हेल्पर के तौर पे अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। और ये हमारे गजनफर भाई काफ़ी मेहनती हैं। इन्होंने मस्कत में भी, दुबई में भी काफ़ी काम किया, बड़े अच्छे कारीगर हैं। वो पिछली दीवारें जनाब 15-16 उनके, ये नई वो बना रहे हैं। आंधी आ गई है जनाब, ये देखें बादल छाए हुए हैं, राहत देखते हैं, आपको नज़र आ रहा है किस तरह झूल रहे हैं। ये काफ़ी गर्दो गुबार है, तेज़ आंधी आ गई है। ये देखिए जनाब, ये साइडें मुकम्मल हुई हैं, दरमियान में सरिये छोड़े हुए हैं, ये पिलर खड़े करने हैं। एक वो साइड मुकम्मल हो गई है और ये साइड और सुबह इंशाल्लाह ये जो फट्टे लगा रहे हैं यहाँ पे, इस दीवार को शुरू करेंगे काम को। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, पहला दिन खैर वफियत से गुजर गया। ले लीजिए जनाब, आज है दूसरा दिन, दूसरे दिन का काम। ये कल काम हुआ है जिसको पानी लगा के ताज़ा किया जा रहा है ताकि सीमेंट अपनी जो है ब्रिक्स तो मजबूत कर सके। ये हमारे भाई कल भी काम कर रहे थे और वो भाई जो है वो आज नए आए हैं। तो इस तरह टोटल 3 कारीगर हो गए हैं और ये जनाब बहुत अच्छा हेल्पर है और बड़ी मेहनत से काम करता है लड़का। सुबह सुबह जनाब पठानों की पार्टी आई है, 4 लोग थे और 1 घंटे में 2000 ईंट चढ़ा के जनाब ये तशरीफ़ ले गए। बड़े मेहनती लोग हैं। ये जनाब काम स्टार्ट है, 3 कारीगर लगे हुए हैं और बड़ी स्पीड से काम कर रहे हैं। ये आज दूसरा दिन है, इंशाल्लाह ये दीवार भी लेंटर की लाइन तक तो आ जाएगी और उसके बाद फिर इससे आगे वो जो हिस्सा है वो शुरू करना है। लेंटर का सरिया जो है, जो दीवार के दरमियान में डाला गया आता है, वो वहाँ तक बनानी है। पहले सरिया डालने के बाद फिर ऊपर उनका काम स्टार्ट होता है। दुआ करें अल्लाह खैरियत से काम को पाए, तकमील तक पहुँचाए। कल आंधी आई थी, आंधी और हल्की सी बारिश भी हुई है, शुक्र है तेज़ बारिश नहीं थी, वरना ताज़ी दीवारें बनी हुई थी तो सीमेंट उसमें से निकलने का डर होता है।
शुक्र है कि मौसम ने ज़्यादा नुकसान नहीं किया, कोई मसला नहीं हुआ। ये जनाब हजरात काम कर रहे हैं काफ़ी। अभी आज बिजली बंद है, बिजली ने काफ़ी तंग किया। ये आज की दीवार है, ये सारी दीवार आज मुकम्मल की गई है। और ये दीवार तोड़ के तो इसकी जगह पे नई दीवार बनानी है, क्योंकि इस डिज़ाइन में। और ये दूसरी साइड है, साइड ये मुकम्मल कर दी है। ये जनाब ड्राइंग रूम बनाने का यहाँ पे ये काम चल रहा है। ये जनाब पठान ईंटें चढ़ा रहे हैं, और ये बड़े मेहनती लोग हैं। 30-35 एक स्टेप के साथ ले जाते हैं, यानी एक चक्कर लगाते हैं और 30-35 जो है ईंटें उठा के आसानी से ले जाते हैं। और यहाँ से ये जा रहे हैं ऊपर आगे जाने का रास्ता। ये देखें जनाब, ये है जी तरीका ईंटें ऊपर चढ़ाने का। ये है जनाब आज की प्रोग्रेस। गजनफर भाई बड़ी मेहनत से काम कर रहे हैं। मौसम आज बड़ा ज़बरदस्त बन गया है, बादल छाए हुए, बरसात के आने का चांस बन गया। ये जनाब इतना काम मुकम्मल। ये अस्सलाम वालेकुम। और ये इसका टिकटॉक भी है, आप उस पर भी, क्या है जी तुम्हारे टिकटॉक का? राजा सलमान डॉन 10 टिकट। हाँ, ये देखें, अभी इसको देखें, वहाँ पे इसने काफ़ी चांद चढ़ाए हुए हैं, वो आप इसको चढ़े हुए चांद देख सकते हैं। ये जनाब फाइनली जो दीवार के अंदर लेंटर डाला जाता है वहाँ तक तकरीबन सारी दीवारें हो गई हैं। मौसम काफ़ी ज़बरदस्त हो गया, बादल छा गए हैं। अगर ये चूँकि ये ताज़ी बन रही है दीवार, इसके लिए है, बाकी तो इंशाल्लाह कोई नहीं, तो बारिश का असर, इसका कोई जुगाड़ करना पड़ेगा। ये इस साइड से गहरे बादल छाए हुए हैं। ये हमारे एक कारीगर साहब बड़े अच्छे मेहनती बंदे हैं। ये रहीम यार ख़ान से तल्लुक़ रखते हैं। अगर आप में से कोई रहीम यार ख़ान का बंदा वीडियो वॉच कर रहा है तो उनके लिए इनकी तरफ से, हाँ जी, उनको सलाम कर दीजिए, अपने इलाके वालों को सलाम कह रहे हैं सबको। ये ऑलरेडी हॉल है, पीछे 2 रूम है, और ये जो दरवाज़ा आपको ग्रीन से नज़र आ रहा है, इस तरफ किचन बनेगा। और ये ड्राइंग रूम, इसकी आउटर विंडो। तो इंशाल्लाह जो दीवार का सरिया है वो इंशाल्लाह कल तो जुम्मा छुट्टी है, सैटरडे को डालेंगे, और उसके बाद फिर ऊपर की दीवारें जो है उठाएंगे और लेंटर तक इंशाल्लाह पहुँचेंगे। आप सबकी दुआओं की ज़रूरत है, अल्लाह ताला अपनी हिफ्ज़ मान में सबको रखे। कल बारिश आई थी तो ये जो दीवार आपको नज़र आ रही है, इस पर थोड़ा सा, क्योंकि ये 4 बजे बारिश आई है, 4:30 बजे, तो उस वक्त तो बिल्कुल दीवार ताज़ी बनी थी और इसका सीमेंट निकल गया था, तो उसको दोबारा से फ्रेश किया। अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आज दीवार का जो सरिया है उसका लेंटर दे रहे हैं। ये उसमें सरिया डाल के तो ये बजरी सीमेंट लेंटर जिसको कहते हैं दीवार वाला, वो डालना शुरू किया। और ये साथ पिलर जो थे खड़े करने, ये भी साथ साथ फिल करते जाएंगे। तो इंशाल्लाह जब ये दीवार वाला लेंटर भर जाएगा तो उसके बाद ऊपर जो दीवारें रह गई हैं तकरीबन 3.5 फीट, वो लगानी है।